हाँ जी, गैस कि मैं सारे आज का दिन अपना 25वां मैं चला सी जीरकपुर अपनी बाइक ਨੂੰ ਧਵਾਣ बहुत गंदी हो जाएगी जी। मैं ਧਵਾਈ ਲਈ ਇਹਨੂੰ फिर आवरे खड़ी करती झोटा अपना। फिर कहता बाई कहता बारी आऊँगी ਇਹਦੇ बाद ਗੱਡੀ ਦੇ बाद आईडी ਗੱਡੀ खड़ी काली। मैं कहा जल्दी जल्दी धो दे बेचारी गंदी बहुत पई आ। फिर ਇਹਦੀ बारी आई गई आखिरकार शुक्र है। फिर आ देखो चमक रही ना लिशकारे मार दी फिर आनो बस। फिर ਇਹਨੂੰ ਧਵਾ ਧੂਗਾ फिर ਆਪਾਂ ਦੁਬਾਰੇ जाना है डेराबस्सी। सोनू वेट कर रहा अपना बहुत खुश होया बहुत टाइम बाद दवाई बाइक। फिर आ देखो सोचता पहुँच गए साफ सुथरा गा। देखो एक झोटा खोड़ा एक झोटा आ साडा। बाकी लाइक कमेंट करके दस्सो किवें लग्या।